कुछ ऐसे वीडियो जिन्हें देखने के बाद आज आपका दिन बनने वाला है। जरा इस आंटी को देखो, कितने स्टाइलिश तरीके से अंडों को नीचे फेंक रही है, जिसे सुखाने के बाद सारे एग को जेली एग बनाई जाए। दोस्तों, ये तरीका देखने में काफी सेटिस्फाइंग लग रहा है। आप सबने बहुत सारे बोटिंग को तो जरूर देखा होगा और बोटिंग किया भी होगा, लेकिन अगर कोई आपको हवा में बोटिंग करने को कहे तो आपका रिएक्शन कुछ इस तरह होगा। जरा इस बंदे को देखो, कैसे ये हवा में बोटिंग का मजा ले रहा है। इस तरह के बोटिंग करने के बाद सबको मजा ही आने वाला है। दोस्तों, जरा इस शर्मिली पक्षी को तो देखो, कितने अच्छे तरीके से शर्मा रही है। गाइस, जैसा दिख रहा है वैसा कुछ नहीं है। दरअसल ये शिकार करने के लिए अपने पंखों को फैला देती है ताकि कुछ देर के लिए पानी में अंधेरा हो जाए और शिकार करने में थोड़ी मदद मिल जाए। दोस्तों, मशरूम को तो सबने देखा ही होगा, लेकिन जरा इस वाटर मशरूम को देखो, जिसे देखने के बाद हर कोई इसे एलियंस यूएफओ समझ बैठेगा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।